मित्रों नमस्कार। मैं डॉक्टर वाचस्पति त्रिपाठी, मैनेजिंग डायरेक्टर सूर्या फार्मास्यूटिकल्स। आज आपसे चर्चा करने आए हैं दमा बीमारी के लिए, जिसको अस्थमा भी कहते हैं। हमने अपने कुछ पिछले एपिसोड में आपको ये बताया कि किसी भी व्यक्ति को किसी भी कंपनी की दवा लेने के पीछे क्या कारण होना चाहिए। और इसमें मैंने, अगर आपको याद होगा और नहीं तो आप देखिएगा, ये फेथ एंड ट्रस्ट की बात मैंने कहा था। यदि व्यक्ति को, कंज्यूमर को किसी भी कंपनी पर फेथ और ट्रस्ट है, किसी भी कारण से, कारण जेन्युइन होना चाहिए। कभी कभी छले जाते हैं, किसी भी कारण से छलावा के कारण कंज्यूमर को किसी के ऊपर फेथ ट्रस्ट होता है। आप जानते होंगे समाज में तमाम चीज आज घटनाएं घट रही हैं और हम लोग इसी को नाम कलयुग कहेंगे हैं। लोग पहले तो बहुरूपिये की तरह से आते हैं और आप उस पर विश्वास कर लेते हैं और आप ठगे जाते हैं। लेकिन यदि फेथ एंड ट्रस्ट के कारण सफिशिएंट हैं, जिसका मैंने पहले के एपिसोड में बताया है, तो अब ऐसी कंपनियों की बातों को, ऐसी दवाइयों पर विश्वास करना चाहिए। करना तो पड़ेगा ही, तभी तो समाज चल रहा है आज। ऐसा थोड़ा है कि सब लोग झूठे हैं। और दवा जिसे दम से जाती है, जो कहा जाता था दवा दम से जाती है, आज किंचित वो बातें झूठी हो गई। दमा के लिए प्रोफेसर एस एन त्रिपाठी साहब, जो काशी हिंदू विश्वविद्यालय में काय चिकित्सा, जिसको मेडिसिन कहते हैं आयुर्वेद का, उसके बहुत ही नामी वैद्य थे और प्रोफेसर थे। और बाद में संख्या प्रमुख भी हुए, रीजनल डायरेक्टर WHO भी हुए, फार्मेसी के जनक हुए, सुपरिटेंडेंट हुए BHU के, और फिर एग्जीक्यूटिव काउंसिल बनारस यूनिवर्सिटी हुए। बड़े ही सामान्य वैद्य थे, राह चलते वैद्य मरीजों को देख लिया करते थे। 300 की OPD, 400 की OPD BHU में लगा करती थी। उन्होंने दमा के लिए एक ऐसी औषधि की खोज की जिसको आज दुनिया भर में इस्तेमाल किया जा रहा है। मैं आपको उस दवा के बारे में बताऊंगा। वो दवा है ये ब्रोंको टी। इसको शिरशादी चाय के नाम से भी जाना जाता है। पहले इसमें शिरीष, कंटकारी, मधुयष्टि, तेजपत्त मिला हुआ है। क्या बोला मैंने? शिरीष, वासा, कंटकारी, मधुयष्टि, तेजपत्त इसके मूल अवयव हैं। इसका काढ़ा बना के भी आप पी सकते हैं, परंतु बाजार में ये जड़ी बूटियां स्वच्छ मिले, शुद्ध मिले, घटिया क्वालिटी की ना मिले, सड़ी गली ना मिले, इसको आपको ध्यान देना पड़ेगा। अन्यथा आप ब्रोंको टी को लेके विश्वास कर सकते हैं। ये एक तरह का ब्लेंडेड कंसंट्रेटेड टी है। हम लोग शिरीष, कंटकारी, वासा, मधुयष्टि, तेजपत्त को धोते हैं, सुखाते हैं, उसको क्वाथ बनाते हैं, फिर उसकी ब्लेंडिंग करते हैं बेस पर। और बेस पर ब्लेंडिंग करने के बाद फिर ड्रायर में सुखाने के बाद, डोज मेंटेन करने के बाद ये कंसंट्रेटेड चाय बनती है। और इसके 2 बार 3 बार सेवन करने से, 1-1 चम्मच की चाय 3 बार अगर सेवन करें हम, तो दमा की दम निकल जाती है। दमा दम से तो नहीं जाती, दमा की दम निकल जाती है। कहेंगे कैसे, क्यों? तो इसमें 4-5 एक्शन है, मैकेनिज्म है। शिरीष, कंटकारी, वासा, मधुयष्टि, तेजपत्त, बार बार दोहरा रहा हूं, ये सूर्या फार्मास्यूटिकल्स की पेटेंट औषधि है। ये
आपको हर जगह मिल जाएगी। इसके लिए suryapharma.in वेबसाइट भी आप देख सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं care.suryapharma.in पे ईमेल भी कर सकते हैं। ये ऑनलाइन भी मिलती है ये दवा, और ये सन 1983 से ये दवा बन रही है ब्रोंकोटी, शीर्षादी चाय जिसको कहा जाता है। इसका पेटेंट फॉर्म है ब्रोंकोटी। ये ब्रोंकोटी भी नाम हमारे कंपनी का पेटेंट है। भारत सरकार द्वारा व्यापार चिन्ह अधिनियम के अनुसार ये पेटेंट नाम है सूर्या फार्मास्यूटिकल्स का। और इसमें 5 मैकेनिज्म है जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं, इसलिए आप इस पर विश्वास कीजिए। क्या क्या है? पहला, ये स्ट्राइडोजेनिक है। होता क्या है, दमा क्यों होती है? जब कोई पोल्यूशन या कोई कारण हमारे साथ उसकी एलर्जी होती है। एलर्जी क्यों होती है? क्योंकि वो मुझे सूट नहीं करता। हर आदमी को तरह तरह के एलर्जेंस होते हैं जो उनको एलर्जी करती है। होता क्या है, अपने रक्त में एक मास्ट सेल होता है और मास्ट सेल फट जाते हैं जब कभी एलर्जी होता है किसी भी कारण से। उसमें से हिस्टामिन निकल जाता है और ये हिस्टामिन का लेवल ऐसे सेंसिटिव लोगों में धीरे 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 बढ़ता जाता है और ये कारण हो जाता है कंटिन्यूअस एलर्जी का उस पोल्यूटेंट से। और इसके कारण 2 जगह मैनिफेस्टेशंस होते हैं। कहीं भी एलर्जी होगा तो 2 जगह इसके मैनिफेस्टेशंस होते हैं। एक तो चमड़े पे विभिन्न प्रकार के चर्म रोग एलर्जी के कारण बनेंगे, अथवा दमा आपके फेफड़े पर, आपके ब्रोंकियोल्स पे ये संकुचित कर देती है ब्रोंकियोल। और जब आप सांस लेने के लिए डायफ्राम नीचे जाता है तो फेफड़ा जब नीचे जाता है तो ये ब्रोंकियोल सिकुड़ जाती है, हवा अंदर नहीं जा पाता है और मरीज को अद्भुत सफोकेशन होता है, मृत्यु समान उसको कष्ट होता है। चाह करके भी वो हवा नाक से नहीं खींच पाती। ये तो हो गया दमा। अब इसके लिए जैसे ब्रोंकोटी मैं कह रहा हूं तो ये करती क्या है? तो ये क्या करती है कि ये जो मांस सेल फटता है इसको स्टेबलाइज कर देता है, तो रक्त में हिस्टामिन का लेवल घटने लगता है और मरीज को एलर्जी रिएक्शन होने के बाद भी मांस सेल नहीं फटते हैं, एलर्जी नहीं होता है, एलर्जी के प्रकोप नहीं होते। दूसरा मैकेनिज्म, क्योंकि कॉमनली जो आदमी ब्रोंकोटी का सेवन नहीं करता है या नहीं लेता है कोई और प्रति, तो उसको यूजुअली जो हिस्टामिन का लेवल है ऊपर रहता है। जब हिस्टामिन ऊपर होता है तो क्या करता है, एक प्लाज्मा कॉर्टिसोल बॉडी से नेचुरल स्टेरॉइड निकलता है, उसको प्लाज्मा स्टेरॉइड कहते हैं, कॉर्टिसोल कहते हैं, प्लाज्मा कॉर्टिसोल। वो एड्रिनल कॉर्टिकल सेल जो कि किडनी के ऊपर होता है उस पे होते हैं, दोनों किडनी। धीरे धीरे जब हिस्टामिन ज्यादा होता है तो एड्रिनल कॉर्टिकल सेल्स की एक्टिविटी, गतिविधि को, एंजाइमेटिक एक्टिविटी को सप्रेस कर देता है। प्लाज्मा कॉर्टिसोल को प्रोड्यूस करने वाले जो सेल है उसको दबा देता है। वो कैसे? उसके सेल्स में जो न्यूक्लियस होता है, साइटोप्लाज्म होता है, वो सब छोटे छोटे हो जाते हैं, वो बेचारा एकदम दब जाता है, जिसके कारण प्लाज्मा कॉर्टिसोल का लेवल घट जाता है। ऐसे क्रॉनिक एनीमिया ये एलर्जी के केसेस में देखा गया है कि प्लाज्मा कॉर्टिसोल का लेवल कम हो जाता है। परंतु हमने जब शीर्षादी चाय ब्रोंकोटी दिया तो हम लोगों ने पाया कि वो प्लाज्मा कॉर्टिसोल के जो प्रोड्यूस करते हैं सेल्स, एड्रिनल कॉर्टिकल, वो एक्टिवेट होके बहुत बड़े हो जाते हैं। आप ये देखें ध्यान से, ये हैं, ये बिफोर और ये आफ्टर। ये आफ्टर का ये है, ये बिफोर है। आप ध्यान से देखिए, मैं पास ले जा रहा हूं कि
इसके न्यूक्लियस बड़े बड़े हैं हो गए, और वो जो वैक्यूल सफेद सफेद है वो वैक्यूल्स हैं वो कम हो गए हैं। ये शो करता है कि प्लाज्मा कॉर्टिसोल प्रोड्यूस करने वाली जो एड्रिनल कॉर्टिकल सेल्स की एक्टिविटी है वो बढ़ जाती है, और ऊपर के जो टेबल है वो बताते हैं कि हिस्टामिन घट जाता है, प्लाज्मा कॉर्टिसोल बढ़ जाता है 4 सप्ताह इस्तेमाल करने के बाद। तो ये 2 मैकेनिज्म मैंने आपको बताया। इसके अलावा ब्रोंकोटी में 5 लाइपोक्सिजीनेज इनहिबिटर एक्टिविटी भी पाई जाती है। ये कंफर्म हो चुका है। 5 लाइपोक्सिजीनेज इनहिबिटर एक्टिविटी इस ब्रोंकोटी में मिलती है, ये पब्लिश है। इसी के लिए आप अगर इस फोटो को देखिएगा, चंद्रबाबू नायडू लॉन्च कर रहे हैं प्रोडक्ट को। ये बायोटेक इन्वेस्ट 2004 में कि ये हैदराबाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी ने इस पे काम किया है, और अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो ये लिखा है साइंटिफिकली वैलिडेटेड बाय यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद, आंध्र प्रदेश, AP, इंडिया। मतलब कि सूर्या फार्मास्यूटिकल्स अथराइज है इसको लिखने के लिए, इसको लिख के बेचने के लिए। आप ध्यान से इसको पढ़िएगा तो आपको पढ़ पाएंगे। इस काम को हैदराबाद यूनिवर्सिटी ने किया है, और इस प्रोडक्ट को प्रोफेसर त्रिपाठी साहब ने प्रोड्यूस किया है। इसमें बाकायदे उनका नाम भी इस पे अंकित है, और ये इसके गुण भी अंकित है। और मैं बता दूं 5 एल्वेट इनहिबिटर क्या चीज होती है, इसको जानना जरूरी है। ये जो ब्रोंकियोल्स होती हैं, जो हवा को नाक से फेफड़े में ले जाती हैं, इसको जब जो पाथवे है, एलर्जी हिस्टामिन का पाथवे है, आते आते यही चीज बढ़ के ब्रोंकियोल को सिकुड़ देती है। हमारी ब्रोंकोटी क्या करती है, इस एंजाइम को इनहिबिट कर देती है, तो सिकुड़ने नहीं देती, तो दमा होने नहीं देता। आप देखिए ब्रोंकोटी में क्या क्या है, हिस्टामिन स्टेबलाइज कर दिया, प्लाज्मा कॉर्टिसोल इंक्रीज कर दिया, लाइपोक्सिजीनेज इनहिबिट कर दिया, और इसके अलावा बड़ी इंटरेस्टिंग है जानना, एक्सपेक्टोरेंट भी है और बायो बैक्टीरियोस्टैटिक भी है। इसके जो वोलेटाइल ऑयल्स हैं प्रोडक्ट के, वो बैक्टीरियोस्टैटिक भी हैं और एक्सपेक्टोरेंट भी हैं। अब आप जानते होंगे वासा, काफी नाम है, कंटकारी, भटकटैया, सोलेनिन अल्कलॉइड्स होते हैं, दे आर एक्सपेक्ट। वासा कौन नहीं जानता है, रोटोडा वासा का। वासा सिरप पहले बना करता था, धीरे धीरे जो हम भूल गए, ये एग्रेसिव मार्केटिंग ने किन्हीं कारणों से हम अपने वासा को भूल गए। हम तो आपसे पहले यही कहेंगे, सर्दी जुकाम हो तो पहले तो वासा हर जगह, रेलवे के किनारे, पहाड़ों पे, हर जगह वासा। इधर खांसी आती, इधर वासा हो। अगर आप वासा न ले पाए तो सर्दी जुकाम नजला के लिए भी ब्रोंकोटी बहुत अच्छी दवा है, बहुत ही अच्छी दवा है। इसमें और इसको बनाने में पूरा शुद्धता का हम प्रयोग करते हैं। ये पूर्ण सेफ और प्योर दवा है, और पूरा साइंटिफिकली वैलिडेटेड है। आप देख सकते हैं ये कैसे ब्रोंकोटी लाइपोक्सिजीनेज इनहिबिटर का काम करती है। आप देख रहे हैं ब्रोंकोटी काम कर दिया, अब ब्रोंकियोल को सिकुड़ने से बचा दिया उसने। आप ध्यान से देखिए, वो छोटा ब्रोंकियोल सिकुड़ा हुआ है और ब्रोंकोटी काम किया, अब ब्रोंकियोल खुल गया। तो कुल मिला के ये जो ब्रोंकोटी है, मैं आपसे कहूंगा कि इस पे ये शेर की तरह से, टाइगर की तरह से दमा पे अटैक करता है और दमा को अपनी मुट्ठी में बंद कर लेता है। तो मित्रों, आज ब्रोंकोटी ये 2 फॉर्म में मिलता है। एक तो ये चाय के फॉर्म में मिलता है और एक सिरप के फॉर्म में भी मिलता है। ब्रोंकोटी को सिरप की तरह से भी, सिरप भी अवेलेबल है बॉटल्स में, और चाय के रूप में भी मिलता है, बाजार में मिलता है, ऑनलाइन अवेलेबल है। पिछले 83
1983 से इसको हम लोग बना रहे हैं, अनुभव कर रहे हैं। आप सुरक्षित है, इसमें कोई साइड इफेक्ट नहीं है। और अब इसके समकक्ष अगर एलोपैथ में आप जाते हैं तो पहले इसके लिए एंटीहिस्टामिनिक दवा दिया जाता और बड़ा ही कॉमन साइड इफेक्ट था। एंटीहिस्टामिनिक आदमी खाता था, एविल वगैरह, और नींद आ जाती थी। फिर मसल रिलैक्सेंट दिया इसके लिए, उसके भी अपने साइड इफेक्ट। फिर बीटा ब्लॉकर्स आए, उसके भी साइड इफेक्ट। बीटा ब्लॉकर इधर लिए, लेकिन उधर उसमें कार्डियक प्रॉब्लम शुरू कर दी। और दिक्कत ये रही कि आप एक ग्रुप से दूसरे ग्रुप पे गंभीरता रोग की बढ़ती जाती थी, दवा बदलती जाती थी, साइड इफेक्ट अलग, डोज बढ़ता जाता रहा, साल्ट बदलते जाते रहे, और अंत में स्टेरॉइड देना पड़ता। हमारे ब्रोंको-टी से आप पूर्ण सुरक्षित हैं। फ्रीक्वेंसी ऑफ एस्थमा घटेगा और सीवियरिटी ऑफ एस्थमा भी घटेगा और आप स्वस्थ रहेंगे। कभी भी आपको दिक्कत नहीं होगी। और अगर कभी ऐसी दिक्कत हो तो मैं आपके लिए हमेशा उपलब्ध हूं। मेरे से आप किसी भी नंबर पे 9415225324 पे 9935210013 पे आप संपर्क कर सकते हैं। हम हमेशा आपके लिए उपलब्ध हैं। इसी के साथ आज ब्रोंको-टी दमा अस्थमा एलर्जी के लिए प्रकाश डालते हुए हम आज ब्रोंको-टी पर अपनी वाणी को विराम देते हैं। आपके क्वेश्चंस मैं वेलकम करता हूं और आप पूर्ण विश्वास करके, ये इम्यूनो मॉड्यूलेटर भी है, ये पोल्यूशन से भी रक्षा करती है, ये एलर्जी, दिल्ली में जो पोल्यूशन है ये इम्यूनिटी को बढ़ाती है, ये तमाम अद्भुत काम ये करती है। इसके अलावा भी इसको एज ए फूड सप्लीमेंट में लिया जा सकता है। 3 चम्मच में 1 चम्मच के, आप 1 चम्मच की चाय, वो जो चाय हम लोग पीते हैं उसको छोड़ दीजिए, सिर्फ ब्रोंको-टी की चाय, 1 चम्मच की चाय आप पीजिए, अनेकों प्रॉब्लम्स से आप ये दूर रखिए। इसके साथ हम विदा लेते हैं और वीडियो के लिए अगले एपिसोड जरूर देखिए। नमस्कार, धन्यवाद।